गाइस आप भी रात को इंस्टाग्राम की रील्स बनाते हो तो आपके साथ में भी कुछ ऐसा हो सकता है जो जापान की इस लड़की के साथ में हुआ है। तो दरअसल कुछ ऐसा होता है कि जापान की लड़की रात को 10 बजे इंस्टाग्राम की रील्स बना रही होती है, तभी अचानक उसको ऐसा फील होता है कि इसके पीछे कोई नेगेटिव एनर्जी है और वो अपना कैमरा चालू करके पीछे देखती है और फिर जो इसके कैमरे में रिकॉर्ड होता है वो देखने में लिटरली तुम्हारी फटके चार हो जाएगी। जिस वीडियो को देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट में जरूर बताना कि क्या था। वीडियो देखो।